दोस्तों इतना मस्त व्यू देख सकते हैं इस पहाड़ को किस तरह से स्टेप बाय स्टेप जो है सो काट करके। यहाँ से अगर हम सीधे ऊपर तक देखें हम उधर तक हम तो कम से कम ऊपर से 10 स्टेप जो है सो ऐसे कर करके और मतलब स्टेप बाय स्टेप कर करके यहाँ पे मतलब गार्डनिंग किया गया है जो बेहद ही रोचक है। और जहाँ पे उतना ही नहीं, ये सामने में देख सकते हैं कि रिवर इधर से बहती है जो इसकी सुंदरता को और भी बढ़ा देती है। मैं आपको सामने दिखाऊंगा, इसके नीचे एक रिवर भी जा रहा है, छोटा नदी है जो इसकी सुंदरता में चार चांद लगा देती है। मतलब बहुत ही मस्त लोकेशन है दोस्तों। देखिए काट दीजिए आप हमारा बना दो।